हर स्क्वाड में एक हैवी किस्म का प्रो प्लेयर जरूर होता है कि जिसके सामने अगर पूरा स्क्वाड भी आ जाए तो उसे कोई मसला नहीं होता, बल्कि वो अपने टीममेट्स को कहता है कि कंटेंट आ गया, आप बस कवर दो, इनको मैं संभाल लेता हूँ। पूरे स्क्वाड में जाता है और फाइट लेने से पहले इमोट करके एनिमीज को उनकी औकात याद दिलाता है, और फिर जब फाइट स्टार्ट होती है तो उसके माइक से कुछ इस तरह की आवाज आती है, अरे मेरी मदद करो। एनिमीज न सिर्फ उसे नॉक करते हैं बल्कि फिस्ट भी करते हैं और आल पर उसका अच्छा खासा सॉफ्टवेयर भी अपडेट करते हैं, और फिर उसे उसकी औकात याद दिलाते हैं कि इतने तुम प्रो प्लेयर अकेले ही रश कर रहे